ड्राई कॉफ यानी खुश्के खांसी जिसमें बलगम नहीं होता, ज्यादातर एलर्जी, वायरल इन्फेक्शन, पॉल्यूशन, ठंडी हवा या एसिड रिफ्लक्स की वजह से होती है। इसमें गले में खुजली, जलन और लगातार खांसी होती है। इसका इलाज सिंपल है, गर्म पानी ज्यादा पिएं, स्टीम लें, धूल मिट्टी से बचें और गर्गल करें। अगर जरूरत हो तो डॉक्टर की सलाह से डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन सिरप जैसे बेनेड्रिल DR या एस्कोरिल D या लीवोड्रोप्रोपाइजीन सिरप का यूज करें। लेकिन अगर खांसी 2 हफ्ते से ज्यादा रहें तो तुरंत चेकअप करवाएं। हेल्दी रहो, खुश रहो।